असलम दोस्तों एस ए नॉन स्टॉप नॉलेज यूट्यूब चैनल में खुश आमदी। तैमूर लैंग तारीख का नाकाबिल शिकस्त जंगजू तैमूर लैंग एक ऐसा फाते जिसने दुनिया को हिला कर रख दिया एक ऐसा जंगजू जिसका नाम सुनते ही सल्तनतें कांपने लगती थी तैमूर लैंग वो हुक्मरान जिसने मंगोलों की विरासत को जिंदा रखा और एक अजीम सल्तनत कायम की आखिर तैमूर लैंग कौन था इसकी जिंदगी कैसी थी इसकी फतवाहत और जंगी हिकमत अमली किया थी और उसके खानदान ने दुनिया की तारीख में खासतौर से हिंदुस्तान की तारीख में क्या किरदार अदा किया इन सब सवालों के जवाब जानने के लिए आइए चलते हैं ऐसे एन नॉन स्टॉप नॉलेज के साथ तारीख के सफर पर तैमूर लैंग की इब्तदाई जिंदगी तैमूर लैंग 9 अप्रैल 1336 सौ ईस्वी को मौजूदा उजबकिस्तान के इलाके के शहर सब्ज में पैदा हुआ उसका असल नाम तैमूर इब्न तरग बरलास था वो एक तुर्कमंग कबीले से ताल्लुक रखता था और चंगेज खान के खानदान की रवायत का पैरोकार था क्या आप जानते हैं तैमूर को लैंग यानी लंगड़ा क्यों कहा जाता था इसका जवाब यह है कि एक जंग के दौरान इसकी टांग और हाथ जख्मी हो गए थे जिसकी वजह से वो हमेशा के लिए माजूर हो गया लेकिन इसकी माजूरी ने इसकी हिम्मत और बहादुरी को कम नहीं किया बल्कि वो मजीद सख्त गिर और खतरनाक बन गया तैमूर, का उरूद। तैमूर ने अपनी सलाहियतों की बदौलत छोटी छोटी फौजी मुहिमात से आगाज किया और समरकंद को अपनी सल्तनत का दारुल हुकूमत बना लिया इसका मकसद चंगेज खान की मंगोल सल्तनत को दोबारा कायम करना था 1370 में इसने खुद को अमीर तैमूर करार दिया और अपनी सल्तनत की बुनियाद रखी तैमूर की जंगी अमली तैमूर की जंगी हिकमत अमली में दर्ज जैल बातें अहम हैं। नंबर एक तेजी से हमले करना ब्लिट स्क्रेग बल्ड स्क्रेग से पहले तैमूर यह तकनीक इस्तेमाल कर चुका था नंबर दो नफसियाती जंग दुश्मनों में खौफ पैदा करना ताकि वो बगैर लड़े ही हार मान ले नंबर तीन वहशियाना ताकत का मुजाहरा मुखालफ को सख्त सजाएं देना ताकि दूसरे बगावत न करे नंबर चार शहर की मुकम्मल तबाह अगर कोई शहर मुजाहत करता तो वो इसे मिट्टी में मिला देता तैमूर की बड़ी फतूहत तैमूर ने बगदाद दमिश्त अनकर और मास्को समेत कई अहम शहरों को फतेह किया जिनमें से दर्ज जैल फतूहत बहुत अहमियत रखती है नंबर एक हिंदुस्तान पर हमला तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर ने दहली सल्तनत पर हमला किया और सुल्तान नसीरुद्दीन महमूद तुगलक को शिकस्त दी दहली में इसकी फौज ने तबाही मचा दी और लाखों लोगों को कत्ल किया गया नंबर दो बगदाद पर कब्जा 1401 में अब्बासी खिलाफत का मरकज बगदाद भी तैमूर के हमले की जद में आ गया यहां भी इसने हजारों लोगों को कत्ल कर दिया और शहर को बर्बाद कर दिया नंबर तीन सल्तनत उस्मानिया से जंग 1402 में तैमूर ने सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान बायज़ीद अव्वल को शिकस्त दी और उसे कैद कर लिया ये एक तारीखी जंग थी जिसने उस्मानियों को कई साल पीछे धकेल दिया तैमूर का खानदान तैमूर की बीवियों में सबसे मशहूर खानम थी जो चंगेज खान के खानदान से ताल्लुक रखती थी तैमूर के चार बेटों के नाम दर्ज जेल है नंबर एक जहांगीर मिर्जा तैमूर का सबसे बड़ा बेटा जो जल्दी इंतकाल कर गया नंबर दो मीरान शाह जो बाद में ईरान और आजरबाइजान का हाकिम बना नंबर तीन शाहरुख मिर्जा तैमूर के बाद इसकी सल्तनत का वारिस बना नंबर चार उम्र शेख मिर्जा जो फरगाना का हुक्मरान बना और ये मुगल शहनशाह बाबर का दादा था क्या आप जानते हैं तैमूर का पोता जहीर अल्दीन बाबर बाद में हिंदुस्तान में मुगल सल्तनत का बानी बना यानी मुगल बादशाह अकबर शाहजहान औरंगजेब सब तैमूर की नस्ल से थे। तैमूर की मौत और विरासत 1405 में तैमूर चीन पर हमला करने की तैयारी कर रहा था लेकिन रास्ते में बीमार होकर उज्बेकिस्तान में वफात पा गया इसे समरकंद के मशहूर गोर अमीर मजार में दफन किया गया क्या आप जानते हैं 1941 में जब सोवियत माहरीन ने तैमूर की कब्र खोली तो कहा जाता है कि एक पुरस्ार तहरीर मिली थी जिस पर लिखा था कि जो मेरी कब्र खोलेगा इस पर ऐसी जंग मुसलत होगी जो दुनिया ने कभी नहीं देखी होगी और हैरत अंगेज तौर पर सिर्फ तीन दिन बाद हिटलर ने रोस पर हमला कर दिया तैमूर की शख्सियत का तज् तैमूर की शख्सियत का तजिया करने के लिए हमें दर्ज जैल सवालों के जवाब देना होगा नंबर एक क्या तैमूर एक जालिम हुक्मरान था नंबर दो क्या तैमूर एक अजीम फातेह और मुन हुक्मरान था नंबर तीन क्या तैमूर की फतूहत दुनिया को तरक्की देने के लिए थी और सिर्फ ताकत के मुजाहरे के लिए ये सवाल आज भी तारीख दानों के लिए एक मोयना है आपकी क्या राय है कमेंट्स में बताएं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और ऐसे नॉन स्टॉप नॉलेज को सब्सक्राइब करें ताका अब तक मजीद ऐसी मालूमती वीडियो पहुँचती रहे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज